फैक्ट नंबर 1, बी ऑर्किड का फूल फीमेल फ्लाई की तरह दिखता है। उसका यह रूप पॉलिनेशन में उसे मदद करता है। फैक्ट नंबर 2, मंकी ऑर्किड का फूल देखने में बंदर की तरह लगता है। इसके फूल में आप मंकी के नाक, आंख और मुंह की आकृति देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, पैरेट फ्लावर किसी उड़ते हुए तोते जैसा दिखता है। इस पौधे का रंग और आकार काफी खूबसूरत होता है। फैक्ट नंबर 4, डव ऑर्किड का फूल किसी छोटे कबूतर जैसा दिखता है। फैक्ट नंबर 5, स्नैपड्रैगन पौधे के सीड पोड ब्लूमिंग के बाद सूख जाते हैं तो इंसानों की खोपड़ी की तरह दिखते हैं। ऐसे और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।